हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू सेवरी। आज बनाएंगे राज कचौरी स्ट्रीट स्टाइल में। कचौरी हमारा बहुत ही टेस्टी और चटपटा बनने वाला है। मैं कचौरी के साथ में चटनी का भी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आएगा। तो फिर चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। पहले हम इमली का चटनी तैयार कर लेते हैं। उसके लिए गरम कढ़ाई में 2 कप पानी ले लेते हैं, आधा कप इमली, 1 कप गुड़, अच्छी तरह से मिला लेते हैं। अब इसे हम 15 से 20 मिनट के लिए धीमी आंच में पकने के लिए रखेंगे। इसको पकाए हुए 20 मिनट हो गया है। गुड़ और इमली अच्छी तरह से घुल गया है। अब इसमें डालेंगे 1 इंच अदरक कटा हुआ, 2 चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, काला नमक स्वाद अनुसार। अब अच्छी तरह से मिला लेते हैं। और अब इसे और 10 मिनट के लिए हम पकाएंगे। अब गैस बंद कर देते हैं और इसे एक बाउल में छान लेते हैं। चलिए अब इसे एक तड़का लगा देते हैं। उसके लिए कढ़ाई गरम करेंगे, 1 चम्मच तेल डालेंगे, सूखी लाल मिर्च, सौंफ 1 चम्मच कूटा हुआ, भुना जीरा का पाउडर 1 चम्मच। जल्दी से मिला लेते हैं। और अब इसमें डाल देते हैं जो इमली को हम छान के रखे थे। अच्छी तरह से मिला लेते हैं। अब इसे एक उबाल आने तक हम पकाएंगे। अब यह हमारा तैयार हो गया इमली का चटनी। इसे ठंडा करके फ्रिज में रख के हम 2-3 महीने तक यूज़ कर सकते हैं। अब बना लेते हैं हरा चटनी। उसके लिए लेंगे 1 कप धनिया पत्ता, आधा कप पुदीने के पत्ते, कच्चा आम 1/4 कप, आप चाहें तो इमली भी यूज़ कर सकते हैं, हरी मिर्च 2, 1 चम्मच जीरा, 5 से 6 लहसुन के कली, नमक स्वाद अनुसार, आइस क्यूब 3 से 4, 1/4 कप पानी। मैं आइस इसलिए डाली ताकि हरा चटनी का रंग ना बदले। अब इसे अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेते हैं।
हरा चटनी हमारा तैयार है। अब कुछ देर के लिए हम इसे साइड में रख देते हैं। दही का मिक्सचर बना लेते हैं। उसके लिए लेंगे 1 कप दही, 1/4 कप पाउडर शक्कर, काला नमक स्वाद अनुसार। अब बस इसे अच्छी तरह से फेंट लेना है। कचौरी में हम जो जो चटनी डालने वाले हैं वो चटनी हमारा सब तैयार है। चलिए अब बना लेते हैं कचौरी का पूरी। उसके लिए लेंगे 1 कप रवा, 1/4 कप मैदा, नमक स्वाद अनुसार, बेकिंग सोडा 1/4 चम्मच, हल्का गुनगुना पानी से हम डो बना के तैयार करेंगे। ज़रूरत के हिसाब से पानी डाल के डो बना के तैयार करेंगे और डो सेमी सॉफ्ट रखेंगे, जैसे पानी पूरी का डो होता है वैसे। एक चम्मच तेल डालेंगे और थोड़ा सा मिला लेंगे। अब इसे ढक देते हैं और 15 मिनट के लिए रेस्ट देंगे। डो को रेस्ट दिया हुआ 15 मिनट हो गया है। अब इसको हम बेल लेते हैं। अब इसे हम पतला करके बेल लेते हैं। अब इसे राउंड शेप कटर या कटोरी से ऐसे कट कर लेंगे। थिकनेस आप देख सकते हैं, जैसे पानी पूरी का होता है वैसा ही है। अब इसे डीप फ्राई कर लेते हैं। इसे दोनों तरफ से अच्छी तरह गोल्डन ब्राउन होने तक हम फ्राई करेंगे।
अच्छी तरह से फ्राई हो गया है। अब इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। पूरी हमारा तैयार है। चलिए अब स्टफिंग कर लेते हैं। पूरी को बीच में से इसे तोड़ देंगे। पहले डालेंगे क्रश पापड़ी, उबले हुए आलू को पीसेस में कट करके डालेंगे। उबला हुआ चना, उबले हुए मूंग, बारीक कटा हुआ प्याज, धनिया पत्ता, हरा चटनी, इमली का चटनी, दही, सेव, बारीक कटा हुआ प्याज, धनिया पत्ता, थोड़ा सा अनार के दाने और लास्ट में थोड़ा भुना हुआ जीरा और चाट मसाला का पाउडर। और हमारा राज कचौरी तैयार है। होप यू एंजॉय। थैंक यू फॉर वॉचिंग।